हेलो दोस्तों, आपकी मॉर्फो डिवाइस का केबल ख़राब हो गया है। वो केबल को कैसे चेंज करना है मैं आज उसके बारे में बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये मैंने एक मॉर्फो का केबल और वाइट टेप, ये माइनस स्क्रू ड्राइवर है। वो माइनस स्क्रू ड्राइवर से कैसे खोलना है मैं वीडियो को खोल के दिखाऊँगी। ये देखिए, वो जो केबल निकला हुआ है उसके तरफ से वो माइनस स्क्रू ड्राइवर को ऐसे खोलना है। ये देखिए, मैं खोलने वाला हूँ। ये एक साइड खोलने वाला है, दूसरे साइड भी जैसे ये देखिए खुलने वाला है। तो हमारे खोल गया कवर। उसके बाद कैसे पकड़ के पीछे वाले कवर को ऊपर खींच लेना है। वो कवर खोल गया। ये केबल कनेक्टर से फंसा हुआ है, उसको निकालना है। कैसे निकालना है मैं दिखाऊंगी। उसके बाद ये जो नया केबल था वो केबल को फिट करना है। ये जो खराब हुआ केबल उसको कैसे निकालना है देखिए, ध्यान से देखिए। जो कनेक्टर को ऐसे पकड़ के केबल को खींच लेना है। जैसे देखिए, तो स्कैनर को पकड़ के केबल को बाहर खींच लेना है। ये देखिए, निकल गया केबल। उसके बाद जो नया केबल था उसको फिट करने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखिए, समझ पाओगे। वो कनेक्टर से मैं फिट कर लिया। उसके बाद जो केबल जैसे लगा हुआ था इसे फिट कर लिया। वो कनेक्टर को अच्छे से देख लेना है। उसके बाद वो जो पीछे वाले कवर को फिट करने वाला हूँ। देखिए, उस डिवाइस का चारों तरफ गम नहीं देना है क्योंकि वो ख़राब होने वाला है। मैं वाइट टेप रखा था, उसको मैं चिपकाने वाला हूँ। ये देखिए, वो स्कैनर को छोड़ के चारों तरफ कवर कर लेना है। ये देखिए, एक साइड हो गया और दूसरे साइड भी ऐसे कवर कर लेना है। वो केबल के चारों तरफ ऐसे कवर कर लेना है। ये देखिए, स्कैनर है, उसको साफ कर लेना है। उसके बाद मोबाइल पे मैं टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। देखिए,